चलो बच्चों, मिलते हैं मजेदार कंस्ट्रक्शन व्हीकल से। वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब जरूर करना। यह है बच्चों एक्सकवेटर। ये खुदाई करने वाली बड़ी मशीन होती है। इसके हाथ जैसा भाग मिट्टी निकालता है, सड़क और बिल्डिंग बनाने में काम आता है। ये है बच्चों बुलडोजर। ये बहुत ताकतवर मशीन होती है। ये मिट्टी और मलबा हटाने के काम आती है। सामने बड़ा सा ब्लेड लगा होता है। ये है बच्चों बैकहो लोडर। इसमें आगे फावड़ा और पीछे खुदाई वाला पंजा होता है। ये दो काम एक साथ करता है। ये खेतों और सड़कों दोनों पर चलता है। ये है बच्चों ग्रेडर। ये जमीन को एकदम समतल करता है। इसके नीचे लंबा और सीधा ब्लेड होता है। सड़क बनाने से पहले इसका इस्तेमाल होता है। ये है बच्चों एस्फॉल्ट पेवर। ये सड़क पर गर्म तारकोल बिछाता है। इसके पीछे से सीधी और चिकनी सतह निकलती है। सड़क बनाने में यह जरूरी मशीन है। ये है बच्चों रोड रोलर। ये भारी मशीन जमीन को समतल करती है। इसके आगे बड़ा सा बेलन लगा होता है। सड़क बनाने में बहुत जरूरी होता है। ये है बच्चों डंप ट्रक। ये बहुत बड़ा ट्रक होता है। ये मिट्टी, पत्थर और मलबा ले जाता है। पीछे से सामान गिरा भी सकता है। ये है बच्चों फ्लैट बेड ट्रक। इसका पिछला हिस्सा एकदम सीधा होता है। ये मशीनें और भारी सामान ढोता है। ये बहुत लंबा ट्रक होता है। ये है बच्चों लो बॉय ट्रेलर। ये बहुत भारी मशीनें ढोने के लिए बनाया जाता है। इसकी ऊंचाई जमीन के काफी पास होती है। ये कंस्ट्रक्शन साइट्स पर बड़ा काम करता है। ये है बच्चों सीमेंट मिक्सर। ये सीमेंट और पानी को मिलाती है। इसके पीछे घूमता हुआ ड्रम होता है। इसे कंक्रीट मिक्सर भी कहते हैं। ये है बच्चों कंक्रीट पंप ट्रक। ये ऊंची इमारतों में सीमेंट पहुंचाता है। इसमें लंबी पाइप लगी होती है। यह तेजी से कंक्रीट डालता है। ये है बच्चों फोकलिफ्ट। ये भारी सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। इसके आगे दो कांटे लगे होते हैं। गोदाम और फैक्ट्री में इसका खूब उपयोग होता है। ये है बच्चों स्किड स्टीयर लोडर। ये छोटी लेकिन ताकतवर मशीन होती है। इसके सामने एक बाल्टी जैसी चीज लगी होती है। ये है बच्चों टावर क्रेन। ये बहुत ऊंची क्रेन होती है। ये भारी सामान ऊपर तक पहुंचाती है। बिल्डिंग बनाने में काम आती है। ये है बच्चों क्रॉलर क्रेन। ये जमीन पर रेंगने वाली क्रेन होती है। इसमें बड़े ट्रैक लगे होते हैं। ये भारी चीजें ऊंचाई तक उठा सकती है। ये है बच्चों ट्रेंचर। ये जमीन में लंबी खाई बनाता है। इससे पाइप और तार डाले जाते हैं। इसके आगे तेज ब्लेड लगे होते हैं। ये है बच्चों पायल ड्राइवर। ये जमीन में भारी खंभे गाड़ता है। बिल्डिंग की नींव मजबूत बनाने में काम आता है। ये बहुत जोर से हथौड़ा मारता है। ये है बच्चों ड्रैग लाइन एक्सकवेटर। यह बहुत बड़ी खुदाई मशीन होती है। ये पानी के पास की जमीन खोदने में काम आती है। इसका लंबा हाथ बहुत दूर तक जाता है। यह है बच्चों मोटर स्क्रैपर। ये मिट्टी काटता है, उठाता है और दूसरी जगह ले जाता है। ये बहुत बड़ी और लंबी मशीन होती है। जमीन समतल करने में मदद करता है।